Bismillahirrahmanirrahim. As you know that we have recorded videos on the English sounds. We are done with the vowel sounds of English language in my previous videos. In today's video, I am going to record the diphthongs of English language. As previously said, that sounds are very much important, and it has two categories in general, that is vowel sound and consonant sounds. We are done with vowel sounds, especially the pure vowel sounds, and then I told you that time that we have diphthongs, which are made by the combination of two vowel sounds, which is called diphthong. In simple words, diphthongs, it's a combination of two vowel sound, but it is itself one sound. ये बात बहुत ज़रूरी है कि वावल साउंड जो है डिफथॉन्ग्स वावल साउंड से बनते हैं, लेकिन दो वावल साउंड से, और जब दो वावल साउंड्स एक साथ आ जाए ख़ास तरतीब में तो उनको हम डिफथॉन्ग कहते हैं. ये डिफथॉन्ग जो है ये फिर एक साउंड कंसिडर किया जाएगा, ठीक है, नॉट टू डिफरेंट वावल साउंड्स, though it is a combination of two vowel sounds, but it itself is considered just only one sound and vowel sound, जो diphthong है. Diphthong क्या है? There is a definition for you that a diphthong is a glide from one vowel to another, and the whole glide acts like one of the long simple vowels. ये एक vowel sound की जो place of articulation है, मखरज है, जहाँ से एक साउंड अदा किया जाता है, उस जगह से दूसरी जगह का मतलब जो दूसरा साउंड जिस जगह से अदा हो जाए उसकी तरफ एक ग्लाइड है, एक मूवमेंट है, ठीक है. एक वावल की जगह से दूसरी वावल साउंड की जगह तक जब आपका जो टंग है, जो आपके जो साउंड है, इसका जो मूवमेंट है, ग्लाइडिंग है, दैट इज़ एक्चुअली डिफथॉन्ग. जब भी आप क्या करें, दो वावल साउंड एक जगह आ जाए और आप क्या करते हैं, एक वावल साउंड की जगह से आप मूवमेंट स्टार्ट करते हैं दूसरी वावल की जगह तक, तो हम इस ग्लाइडिंग को कहते हैं कि इट इज़ एक्चुअली अ डिफथॉन्ग. इसका जो लेंथ है, ये बात ज़रूरी है कि डिफथॉन्ग का लेंथ जो है ये कितना होना चाहिए, तो ये बात याद रखिए. इससे पहले आपने लॉन्ग वावल पढ़े हैं, लॉन्ग वावल साउंड हम कर चुके हैं प्रीवियस वीडियो में. आप देख सकते हैं कि जितना भी हम लॉन्ग वावल को लेंथ देते हैं उतना लेंथ आपने एक डिफथॉन्ग को देना है. मिसाल के तौर पर लॉन्ग वावल हमने पढ़ा है आ, ठीक है, तो ये आ जितना आपने लंबा कर दिया तो उस लेंथ के हिसाब से आपने एक डिफथॉन्ग को भी लंबा करना है, लेंथ देना है. डिफथॉन्ग जिस तरह आपको पता चला कि ये दो जो है पार्ट से बनते हैं, दो वावल साउंड से बनते हैं, तो ये इसमें एक फर्स्ट पार्ट आ गया और दूसरा जो है सेकंड पार्ट आ गया. तो ये बात लाजमी याद रखें कि डिफथॉन्ग में जो फर्स्ट पार्ट है ये स्ट्रॉन्गर होता है, ठीक है, और लॉन्गर भी होता है सेकंड पार्ट से. हम कह सकते हैं कि द फर्स्ट पार्ट इज़ मच स्ट्रॉन्गर एंड लॉन्गर देन द सेकंड पार्ट. मिसाल के तौर पर हम एक डिफथॉन्ग की मिसाल लें. जो फर्स्ट डिफथॉन्ग है, हम तो आमतौर पर हम कहते हैं ए साउंड और ए साउंड की कम्बिनेशन से जो बनता है. एक है ए साउंड और दूसरा है ए साउंड, ये दो वावल साउंड है, ये इकट्ठे आ गए तो अब इससे एक डिफथॉन्ग वजूद में आता है, और इसका जो साउंड वैल्यू है इस डिफथॉन्ग का हम कहते हैं ए. क्या है? ए. तो ये ए साउंड जो है आपने थोड़ा स्ट्रॉन्गर बताना है, ठीक है, और लॉन्गर भी ए ई ए ए ए. जो सेकंड पार्ट है ए वाला, आपने उसको थोड़ा आपने उसको लेंथ दी और स्ट्रॉन्ग भी नहीं किया बलिहाज फर्स्ट पार्ट, ठीक है, जो ए है. हम कह सकते हैं कि जो सेकंड पार्ट है ये आप कह सकते हैं कि कंसोनेंटल है और ये लेस प्रोमिनेंट पार्ट है, ठीक है, क्वाइटर है, खामोश है, शॉर्टर है. तो दिस इज़ द फर्स्ट डिफथॉन्ग ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज. आप इसका जो सिंबल है आप देख सकते हैं, ए साउंड और ई साउंड से बना है, और ये आप ए ई नहीं बोलेंगे बल्कि इसमें आपने ग्लाइडिंग पैदा करना है, लाइक ए. तो
तो एक वावल साउंड ए वाला वावल साउंड से स्टार्ट हो गया और ए पे ख़त्म हो गया। तो ये है डिफ्थॉन्ग में जब हम ग्लाइडिंग की बात करते हैं, एक्चुअली दिस इज़ ग्लाइडिंग ए। ठीक है, ए की जितनी भी साउंड एग्जांपल्स आप देखते हैं इंग्लिश में, जितने भी वर्ड्स हैं और वो ए वाई पर ख़त्म होते हैं, ए वाई पर, तो उस ए वाई को आपने ए पढ़ना है। जब जैसे कि हम कहते हैं डे, डी ए वाई, तो इसमें आपने जो फर्स्ट डिफ्थॉन्ग है आप इसको आपने अदा करना है, ग्लाइडिंग देना है। मिसाल के तौर पर और भी अल्फाज है लाइक फे, इसमें ए डिफ्थॉन्ग है। टेबल ए एबल, टेबल में भी डिफ्थॉन्ग ए है। स्केल, लाइट, सेम, फेस, एस, डिफ्थॉन्ग में आपने ग्लाइडिंग देना है। हम गलती करते हैं, जो पठान स्पीकर्स होते हैं, पश्तो स्पीकर्स होते हैं इंग्लिश लैंग्वेज के, ओह करते हैं क्या गलती, और इस तरह करते हैं कि ओह आप ये ग्लाइडिंग इसमें नहीं पैदा करते। ओह जो वावल साउंड का जो शीप साउंड है, वावल साउंड ए, इसी तरह उसको आप उसको जो पठान लोग हैं अक्सर गलती करते हैं। ओ फे को फे बोलते हैं, या डे को डे बोलते हैं, या सेम को से बोलते हैं, तो ये गलत है। ठीक है, इसमें जो है ये डिफ्थॉन्ग ए है और आपने इसको ए बोलना है, ना कि ए बोलना है। ये हो गया फर्स्ट डिफ्थॉन्ग। दूसरा डिफ्थॉन्ग आप देख सकते हैं, ये श्वा साउंड और ओ साउंड से बनता है, लेकिन आपको इसको आपने औ बोलना है। दिस वन इज औ, औ। इसके एग्जाम्पल वर्ड जो है HOME, होम, देखें, होम, ओम, औ। इस तरह गो, औ, गो, नो, नो, पोस्ट, ओस्ट, both, both, wrote, wrote। ठीक है, तो दिस इज सेकंड डिफ्थॉन्ग औ। तीसरा डिफ्थॉन्ग जो है इंग्लिश लैंग्वेज का वो है आई। ये देखिए, ए आ साउंड है और फिर ए साउंड है, लेकिन ये आप आई बोलते हैं, इसमें ग्लाइडिंग पैदा करते हैं। आई, ये कौन से वर्ड्स में पाए जाते हैं? मिसाल के तौर पर है टाइम, आइम, time, buy, buy, fly, kind, kind, side, five. The fourth diphthong is ow, ow. ऊपर जो था, जो third diphthong I, and this one is ow, ow. अक्सर जो ओ यू है कम्बिनेशन ऑफ लेटर्स, इससे अक्सर आओ जो डिफ्थॉन्ग है वो होता है। मिसाल के तौर पर पाउंड, पाउंड, बाउ, बाउ, खाओ, खाओ, माउथ, माउथ, लाउड, लाउड, हाउस, हाउस। तो ये हो गया फोर्थ डिफ्थॉन्ग। इंशाल्लाह जो नेक्स्ट वीडियो है इसमें हम जो बाकी 4 डिफ्थॉन्ग रहते हैं उसको कवर करेंगे। आज के लिए काफ़ी है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चंस यू कैन आस्क। थैंक्स।